क्या आप मेरे पुलिस पापा हो? अरे नहीं नहीं, क्या आप हो मेरे पुलिस पापा? नहीं बेटा, मैं तुम्हारा पुलिस पापा नहीं हूँ। क्या आप ही हो मेरा पुलिस पापा? हाँ हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारा पुलिस पापा। चलो बेटे, हम दोनों चोर को पकड़ने जाते हैं। क्या आप मेरे डॉक्टर पापा हो? अरे नहीं नहीं, मैं तुम्हारा पापा नहीं हूँ। क्या आप हो मेरा डॉक्टर पापा? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारा डॉक्टर पापा। चलो पापा, हम दोनों मरीजों को इलाज करने जाते हैं। क्या आप मेरे पैर काटने वाले पापा हो? लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा को प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में आई लव पापा लिख दो। और अगर नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा तुम तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करते हो। अरे नहीं, मैं तो एक भूत हूँ। मैं तेरे पापा को खा लिया क्योंकि तेरा पापा पैर काटता है।